आलू और सूजी से बना ये स्नैक्स बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। अगर एक बार बना लिए तो दोबारा भी बनाएँगे। इसके लिए मैंने पैन में 2 कप पानी डाला है, 1 चम्मच नमक डाला, 1 चम्मच कुटी हुई मिर्च डाली है और 1 चम्मच ऑयल डाला, 1 कप सूजी डाला। इसको हाई फ्लेम पर अच्छी तरीके से चलाते हुए पका लेंगे। अब इसको थोड़ा ठंडा करेंगे, इसमें उबले हुए आलू डालेंगे, 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर, 2 चम्मच चावल का आटा, आधा चम्मच नमक डालकर अच्छी तरीके से मिला लेंगे। अच्छे तरीके से मिलाने के बाद में 1 चम्मच ऑयल लेंगे और इस आटे को ऑयल के साथ अच्छे तरीके से गूँथ लेंगे। गूँथने के बाद एक छोटी-सी लोई लेंगे और इसको लंबाई के आकार में बेल लेंगे। लंबाई के आकार में बेलने के बाद में इसके छोटे-छोटे टुकड़े काट लेंगे। अब इस एक चम्मच की सहायता से इस पे आकार देंगे। आप चाहे तो डायरेक्ट ऐसे ही तल सकते हैं। अब इसको हाई फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे जब तक ये फूले-फूले और क्रिस्पी गोल्डन कलर के ना हो जाएँ।